Hello students, I'm going to start with the first topic in your class of the class 11, standard 11th, from the first unit, that is the diversity in living world. And the first topic is the living world. This topic ka weightage jo hota hai aapke medical entrance exam mein, it is around 1 to 3%. So in this topic we will discuss the different points related with the living organisms. Now, what is the life basically? First, I will start answering the question, what is life? Life kya hota hai? So, life is a property. Life is a property which separates the living things from the living beings from the non-living beings things, right? So, it is a property. Life, you can write, is a property which separates living organisms or living beings from non-living objects. Now, what are these living beings? Ab ye living beings kya hote hai? Life to hume pata chal gaya ki life ek property hoti hai jo living organism ko ya living beings ko non-living object se separate karta hai. But living beings kya hote hai? What are these living beings? Living beings basically they consist of several components and subcomponents which are interacting together to show the presence of life, to perform the life. ठीक है? तो living things क्या होते हैं? They consist of several components and subcomponents interacting together to perform life. ठीक है? अब ये जो इंटरेक्शन होता है किस कई लेवल पे होता है, जिसमें कि हम हायरार्कियल, इसी में हम हायरार्कियल अरेंजमेंट देखेंगे डिफरेंट लेवल पे इन द लिविंग ऑर्गेनाइजेशन. तो दिस इंटरेक्शन इट टेक्स प्लेस एट मेनी लेवल. फॉर एग्जांपल, इट दिस इंटरेक्शन इट स्टार्ट फ्रॉम द बायोमोलिकुलर लेवल. ठीक है? क्या होगा? कई सारे बायोमोलिक्यूल्स जो इंटरेक्ट करेंगे, हैं, दे विल इंटरेक्ट टुगेदर एंड फॉर्म द प्रोटोप्लाज्म इन द सेल ऑर्गेनेल. लेट्स सी बायोमोलिक्यूल्स, यहां देख सकते हैं biomolecules interact together and they will form protoplasm and cell organelle. ऐसे ही ये protoplasm और cell organelle है, they will interact together. They will interact and they will form cell. Cell banayenge. Cell will interact. Main interact ko I se denote kar rahi hu yahan pe. Ab aage. To cell will form tissue. Tissues interact karke kya banayenge? Tissues interact karke organ banayenge. Organ interact karke organ system banayega. और ऑर्गेन सिस्टम्स इंटरैक्ट करके टुगेदर ये इंटरैक्ट करेंगे एंड आफ्टर इंटरैक्शन दे विल फॉर्म इंडिविजुअल और द ऑर्गेनिज्म. ठीक है? दे विल फॉर्म ऑर्गेनिज्म. तो अब जो ये डिफरेंट लेबल है इसको बोलते हैं, दिस इज द हायरार्कियल अरेंजमेंट ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म. हायरार्कियल arrangement
of living organisms. Hierarchical arrangement of living organism. ठीक है, तो ये जो जो biomolecules है, this is not the constituent of the protoplasm and the cell organelle. या फिर प्रोटोप्लाज्म और सेल ऑर्गेनेल, दीज आर नॉट द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द सेल. तो ये है क्या? एक्चुअली दीज प्रोटोप्लाज्म एंड सेल ऑर्गेनेल्स, दे आर अराइजेस बाय द इंटरेक्शन ऑफ डिफरेंट सेल मॉलिक्यूल्स, राइट? बायो मॉलिक्यूल्स आर नॉट द कंपोनेंट ऑफ प्रोटोप्लाज्म. प्लीज इस पे ध्यान दीजिए आप. बायो मॉलिक्यूल्स जो नीचे नीचे रहेगा, लोअर पोजिशन में रहेगा, दे डू नॉट फॉर्म द कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ द अपर वन. Means biomolecules do not form the constituent of the protoplasm or cell organelles, but their interaction, ठीक है, their interaction give rise to the protoplasm and cell organelles. They arises, means protoplasm and cell organelles, they arises by the interaction of the biomolecules. Same is the case here. Cell is not the constituent of the protoplasm and cell organelles, but this cell arises due to interaction of protoplasm and different cell organelles present inside the cell. Jo cell ke andar protoplasm present hota hai, protoplasm mein kya hota hai, cytoplasm and nucleus, together they are known as protoplasm. To cell ke andar jo protoplasm aur cell organelle present hai, unka aapas mein jo interaction hoga, and various interactions will take place there. To these interactions will give rise to the cell. ठीक है, ऐसे ही टिश्यू है. टिश्यूज आर नॉट द कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ द सेल. आई मीन सॉरी, सेल्स आर नॉट द कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ द टिश्यूज. ठीक है, सो हाउ द टिश्यूज आर फॉर्म? टिश्यूज आर फॉर्म और प्रोड्यूस्ड बाय द इंटरेक्शंस ऑफ द सेल्स प्रेजेंट इन आर टिश्यू. टिश्यू क्या होता है? टिश्यू इज द ग्रुप ऑफ द सेल्स. ग्रुप ऑफ द सेल्स टूगेदर फॉर्म द टिश्यू. सो कई सारे सेल्स टुगेदर दे विल इंटरैक्ट एंड दे विल फॉर्म टिश्यू. सो दिस इन दिस वे दिस इज द हायरार्की अरेंजमेंट ऑफ द लिविंग ऑर्गेनिज्म. यू कैन राइट फ्यू पॉइंट्स देयर दैट एक दो चीजें आप लिख लेंगे तो उससे बाद आप आगे समझ सकते हो कि प्रोटोप्लाज्म एंड सेल ऑर्गेनेल्स आर arises by the interaction of biomolecules and हम इसको ऊपर लिख देते हैं यहां से कि प्रोटोप्लाज्म नो बायोमोलिक्यूल्स बायो मॉलिक्यूल्स आर नॉट द कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ प्रोटोप्लाज्म एंड सेल ऑर्गेनेल्स. In fact, protoplasm and cell organelles arises by the interaction of biomolecules. एक और लिखते हैं सेम सिचुएशन कि protoplasm and cell organelles are not the constituent of the cell. ठीक है, protoplasm and cell organelles are
not the constituent of the cell but cell arises by the interaction of protoplasm and biomolecules. Interaction of protoplasm and cell organelles. अभी आपको ये clear हो गया होगा बहुत अच्छे से. अगर मैं पूछूंगी explain the organ in the same manner, how the organ arises, तो tissues are not the constituent of the organ. Means organs are not only made up of tissue. Organs arises due to the interaction of the different tissues, right? So this is the difference. Now, in this way, we can say life performs various activities. Living organisms, they perform various activities, various characters are present in living organisms. Various characteristics are present, right? Like growth, reproduction, metabolism, cellular structure, cellular organization, consciousness, self-replication, self-organization, evolving. So these are various characteristics which are present in cell, and by observing these hierarchical arrangement and the different life forms, we can say life is a self-replicating, evolving, self-regulating, interactive system, which responds to the external stimuli, yani ki which shows the consciousness, which responds to external stimuli. Okay? So let's see what are the different characteristics of the living beings or the living organisms. Now let's see the different characteristics of the living beings. Characteristics of living beings. It shows growth, shows reproduction, cellular structure or cellular organization. Metabolism, cellular structure, and consciousness. इसके अलावा और भी कौन से characteristics होते हैं, like self replication, self regulation, self evolution of the living organisms. But we discussed all these five characteristics in detail. So in this topic we have to discuss that what are out of these five characteristics, what are the defining characteristics of the living beings. So what is the pehle to hame ye pata karna hai ki what is the defining feature or what are the defining characteristics of the living being. So defining feature kisko bolte hain, defining characteristic kisko bolte hain. Defining features or defining characteristics are those characteristics which are present only in living organisms. Defining features are present only in living organisms. Whereas they are totally absent in non-living
objects. They are totally absent in non-living objects. ठीक है, तो ऐसे characteristics, ऐसे features जो कि सिर्फ living organisms के द्वारा exhibit किए जाएंगे, which will be exhibited only by the living organisms, they are known as the defining features of the living organism. Out of these five, all these five are not the defining feature. We will discuss all these features in detail. Then you will come to know that what are the characteristics which are defining feature. So first of all, I am going to start with the first feature, that is growth. What is growth? Growth is the fundamental attribute of all living beings. It is the fundamental attribute of all living beings. Growth kya hota hai? It shows two characteristics. It shows twin characteristics. Kaise? Growth in terms of the increase in mass of the body and growth in terms of the increase in the number of cells, right? So growth shows twin characteristics. Twin characteristics. What are those twin characteristics? First, increase in mass, right? And the second one is increase in number. So increase in mass of, you can write the complete sentence, mass of body and increase in number of cells. So these are the twin characteristics which are exhibited by the growth. Now ye jo growth hota hai, it occurs in case of agar hum dekhe to it occurs in two cases, two types. Growth is two types. In terms of synthesis of protoplasmic and apoplasmic substances, theek hai, cell ke andar growth jo hai, अगर हम ग्रोथ को इन टर्म्स ऑफ मास देखते हैं, अगर हम इन टर्म्स ऑफ मास को, मास इंक्रीज इन मास ऑफ बॉडी, अगर हम ग्रोथ को देखें तो ग्रोथ जो है दो तरीके के होता है, ठीक है? इफ वी कंसीडर दिस वन, इंक्रीज इन मास ऑफ द बॉडी, तो ग्रोथ इज टू टाइप्स. पहला होता है इंक्रीज इन प्रोटोप्लाज्मिक और सिम्प्लाज्मिक सबस्टेंसेस और लिविंग सबस्टेंसेस. प्रोटोप्लाज्मिक और सिम्प्लाज्मिक सबस्टेंसेस को लिविंग सबस्टेंसेस भी बोलते हैं. दूसरा होता है ग्रोथ इंक्रीज इन एपोप्लाज्मिक सबस्टेंसेस और नॉन लिविंग सब्सटेंसेस, ठीक है? किस टर्म में ग्रोथ दो तरीके का कब होता है? व्हेन वी कंसीडर द ग्रोथ इन टर्म्स ऑफ इंक्रीज इन मास ऑफ द बॉडी, राइट? तो किसी भी सेल में भी अगर इसकी साइज में इंक्रीज हो रहा है, दिस आल्सो इंक्लूड द इंक्रीज इन द साइज ऑफ द सेल. तो जो साइज इंक्रीज होगी तब होगी जब उसमें कुछ प्रोटोप्लाज्मिक कॉन्स्टिट्यूएंट उसके जो इंक्रीज होंगे, प्रोटोप्लाज्मिक कंपोनेंट जो सिंथेसाइज होगा वो ज्यादा अमाउंट में बनेगा, वो इंक्रीज होगा, और कुछ एपोप्लाज्मिक सबस्टेंसेस बनेंगे, सिंथेसाइज होंगे, तो इससे क्या होगा, सेल की साइज बड़ी होगी. नाउ लेट्स सी व्हाट आर दोज सबस्टेंसेस इन केस ऑफ प्रोटोप्लाज्मिक और सिम्प्लाज्मिक सबस्टेंसेस. एग्जाम्पल इज साइटोप्लाज्म. साइटोप्लाज्म की सिंथेसिस होगी तो भी क्या होगा, सेल की साइज बढ़ेगी, सेल का मास बढ़ेगा, बॉडी का साइज बढ़ेगा. इसी प्रकार इन एपोप्लास्टिक सब्सटेंसेस होते हैं सेल वॉल, मैट्रिक्स एक्सेट्रा.
ठीक है, ये हो गया ग्रोथ इन टर्म्स ऑफ इंक्रीज इन मास ऑफ बॉडी. नाउ इन केस ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स ग्रोथ आर अगेन ऑफ टू टाइप्स. ग्रोथ फिर से दो तरीके का होता है. ग्रोथ इज अगेन ऑफ टू टाइप्स इन केस ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स. अलग अलग होता है. प्लांट्स के केस में क्या होता है, आप देखते हो प्लांट, कुछ प्लांट्स होते हैं छोटे साइज के होते हैं, कुछ होता है आप जब पैदा होते हो आपके साथ, मतलब उस समय तो आप बहुत छोटे होते हैं, लेकिन जब आप समझने लगते हो तो आप देखते हो कि कोई ये आपके सामने ही कोई प्लांट, नया प्लांट जर्मिनेट होता है, सीडलिंग जर्मिनेट होगी, ठीक है, नई सीडलिंग बनेगा, कोई सीड जर्मिनेट होगी, नई सीडलिंग बनेगी, फिर वो प्लांट बनाएगा आपके सामने, वो देखते देखते बहुत बढ़ता चला जाता है, खूब बड़ा प्लांट बनता जाता है, उसमें ग्रोथ रुकती ही नहीं है, आपने देखा है. लेकिन आपने ये भी देखा है कुछ एनिमल्स होते हैं, ह्यूमन बींग्स आपके सामने पैदा होते हैं, लेकिन वो एक सर्टेन एज तक, सर्टेन साइज तक ग्रोथ होने के बाद उनकी ग्रोथ रुक जाती है. तो इस तरह से इस केस में दो तरीके की ग्रोथ हम देखेंगे. इन केस ऑफ प्लांट्स सच ग्रोथ इज नोन एज इनडिटर्मिनेट ग्रोथ और इनडेफिनेट ग्रोथ. मतलब देर इज नो रेस्ट्रिक्शन इन देयर ग्रोथ, इट goes on increasing, ठीक है. तो in case of plants, the growth is indeterminate or indefinite growth, whereas in case of animals, determinate growth और डिटर्मिनेट और डेफिनेट ग्रोथ इज प्रेजेंट. डेफिनेट ग्रोथ, राइट. सो दीज आर द टू टाइप्स ऑफ द ग्रोथ. नाउ ग्रोथ इज फर्दर ऑफ टू टाइप, इट कैन बी ऑफ फोर टू टाइप मोर. ग्रोथ कैन बी फर्दर ऑफ टू टाइप्स, इंट्रिंसिक ग्रोथ एंड एक्सट्रिंसिक ग्रोथ. इंट्रिंसिक ग्रोथ एंड एक्सट्रिंसिक ग्रोथ, ठीक है. इंट्रिंसिक ग्रोथ क्या होता है, दिस इज द ग्रोथ विच happens inside the body of the organism. Growth occurs inside the body of the organism by the accumulation of the substances. By the synthesis of new biomolecules and their accumulation, growth occurs inside the cell or unicellular cell or the multicellular organisms. So such type of growth is known as intrinsic growth, and this growth is occur when there is the addition of internal addition inside the body, then this is known as the intussusception, ठीक है. अगर यही जो है growth होगी by external deposition, that it is known as accretion. So intrinsic growth क्या होती है, in this type of growth, growth occurs inside the body of the organism. Growth occurs inside the body of organism, and this occurs by the process of intussusception. Right? मैंने intussusception हमने पहले भी discuss किया हुआ है जब हम cell wall के formation पढ़ रहे थे. In case of extrinsic growth, here deposition occur externally, growth takes place by external deposition. इसको मैं explain करती हूँ कैसे होता है. Growth occurs by external deposition, ठीक है. And this process and the process is known as accretion. ठीक है. इंट्रिंसिक ग्रोथ हम देखते हैं, जैसे कि कोई सेल है, सेल की साइज बढ़ी हुई,
जैसे या स्मॉल ट्री आपने देखा, कोई स्मॉल ट्री थी, उसमें इंटरनल ग्रोथ हुआ एंड इट टर्न्स इनटू द बिग ट्री. एक न्यू बॉर्न बेबी बॉर्न हुआ, न्यू बॉर्न बेबी आपने देखा. अब आप इस न्यू बॉर्न बेबी को कुछ महीनों बाद या कुछ सालों बाद देखते हैं, और 15-20 साल बाद आप देखें तो इनटू एन एडल्ट ह्यूमन बीइंग. सो दिस ग्रोथ अकर्स दिस ग्रोथ ऑफ अ स्मॉल ट्री इनटू बिग ट्री, दिस ग्रोथ ऑफ द न्यू बॉर्न बेबी इनटू एन एडल्ट occurs due to the internal growth, by the internal accumulation, by the internal addition of the substances, by the process of intersusception. लेकिन extrinsic growth क्या होता है? मान लो आपने ये sand dune है, desert में sand dunes होते हैं, ठीक है? This is the sand dune. अब क्या होता है? Sand dunes, बहुत सारे sand dune है, बाकी पूरा sand यहाँ पे भरा हुआ है. हवा चलती है तो क्या होता है? Dust चलने से sand particles उठ करके क्या होते हैं? इसके ऊपर deposit हो जाते हैं. ठीक है, अगर इसकी हाइट, इस सैंड ड्यून की हाइट मान लो 2 feet है, ठीक है, आफ्टर डिपोजिशन इट मे रीच टू 2.05 feet, मतलब करीब 50 centimeter का इसकी हाइट इंक्रीज हुई. तो ये जो एक्सटर्नल डिपोजिशन हो रहा है, सपोज दिस इज सैंड एंड दिस इज एक्सटर्नल डिपोजिशन, दिस इज नोन एज द एक्सट्रिंजिक ग्रोथ. आपने स्नो माउंटेन्स देखे होंगे, ठंडियों में सर्दियों में क्या होता है, स्नो डिपॉजिट होता चला जाता है, तो जो माउंटेन जो है, माउंटेन की हाइट जो होगी वो पहले से डिफर करेगी. सो ये इस तरीके की ग्रोथ को जो एक्सटर्नल डिपॉजिशन के थ्रू होता है, डेट इज नोन एज द एक्सटेंजिक ग्रोथ. आप डस्टर, आप कहीं पे मान लो मार्केट, कहीं पे किसी चौराहे पे मान लो एक छोटा सा पत्थर रख दो, आप उसको 15-20 दिन बाद देखो तो भी उस पर एक छोटी सी लेयर रहेगी, पतली सी लेयर रहती है, उसको आप मेजर करो तो कुछ 1 millimeter की रह सकती है वो, है ना. तो वो क्या हो रहा है? डिपोजिशन हो रहा है, एक्सटर्नल डिपोजिशन हो रहा है, दैट इज एक्सट्रिंजिक ग्रोथ. लेकिन दिस एक्सट्रिंजिक ग्रोथ इज रिवर्सिबल. कैसे रिवर्सिबल? कि स्नो माउंटेन है, जब थोड़ा टेम्परेचर राइज हुआ तो वो स्नो मेल्ट हो जाएंगे और माउंटेन फिर अपने उस स्नो कवर हट जाएगा और माउंटेन की ओरिजिनल हाइट आ जाएगी. आपने जो पत्थर रखा था, स्टोन रखा था मार्केट में जिसमें डस्ट डिपॉजिट हो गया, तो उसको साफ कर दो तो उसका एक्सटर्नल जो भी ग्रोथ हुआ तो वो खत्म हो जाएगा. तो इन दिस वे दिस इज रिवर्सिबल प्रोसेस. जो एक्सट्रिंजिक ग्रोथ होती है इट इज रिवर्सिबल, लेकिन जो इंट्रिंजिक ग्रोथ होती है इट इज इरिवर्सिबल. ठीक है, एक्सट्रिंजिक ग्रोथ, इंट्रिंजिक ग्रोथ इज इरिवर्सिबल. अब लेट्स सी ग्रोथ इन टर्म्स ऑफ द नंबर ऑफ सेल्स. आपने देखा था ग्रोथ अकर्स इन टू टर्म्स, ग्रोथ इन अकर्स इन द नंबर ऑफ, इन द इंक्रीज ऑफ साइज, इन टर्म्स ऑफ द इंक्रीज इन मास एंड इन टर्म्स ऑफ द इंक्रीज इन नंबर. तो ग्रोथ इन टर्म्स ऑफ नंबर ऑफ सेल्स, तो ये दोनों तरह के ऑर्गेनिज्म में होता है. यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में भी होता है ग्रोथ इन टर्म्स ऑफ नंबर ऑफ सेल, और मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में भी होता है. इन केस ऑफ यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म क्या होता है? मान लो कोई एक सेल है, सेल में ग्रोथ हुई और ग्रोथ होने के बाद सेल विल डिवाइड इनटू टू डॉटर सेल. तो ठीक है, तो एक तो इंक्रीज इन मास भी शो किया इसने, और क्या हो रहा है यहां पे रिप्रोडक्शन भी कर रहा है. तो ग्रोथ इज हेयर इट इज शोइंग रिप्रोडक्शन. ठीक है, तो इन केस ऑफ यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन दे आर सिनोनिमस. Growth and reproduction, these two processes are synonymous. And in this case, unicellular organism, growth and reproduction, they are mutually inclusive events. तो यहां हम कह सकते हैं कि ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन दे आर म्यूचुअली
इंक्लूसिव इवेंट्स, कैसे कि ग्रोथ भी हो रहा है और साथ में इंक्रीज इन मास भी हो रहा है, साथ में आप क्या देख रहे हो इंक्रीज इन नंबर भी हो रहा है. अब इंक्रीज इन नंबर किस प्रोसेस से होता है? बाय द प्रोसेस ऑफ रिप्रोडक्शन, यानी कि यहां रिप्रोडक्शन भी हो रहा है. ठीक है, इसीलिए इन केस ऑफ यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन बोथ आर म्यूचुअली इंक्लूसिव इवेंट्स, वेयर एज इन केस ऑफ मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म एंड हायर प्लांट्स एंड एनिमल्स एंड हायर एनिमल्स जो है ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन दे आर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स. ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन आर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट. इसमें पहले ग्रोथ हो जाएगा और डिविजन रिप्रोडक्शन होगा, रिप्रोडक्शन विल अकर बाय द प्रोसेस ऑफ सेल डिविजन. सो दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. नाउ आफ्टर डिस्कसिंग ऑल दीज इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, नाउ टेल मी वेदर द ग्रोथ इज अ डिफाइनिंग फीचर और नॉट. इतनी सारी चीजें हमने देखी, तो हमने डिफाइनिंग फीचर के बारे में पहले क्या पढ़ा था? डिफाइनिंग फीचर्स और डिफाइनिंग कैरेक्टरिस्टिक्स आर दोज कैरेक्टरिस्टिक्स विच आर प्रेजेंट ऑनली इन लिविंग ऑर्गेनिजम्स, सो नाउ एंड टोटली एब्सेंट इन नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट. सो नाउ कैन यू टेल मी दिस इज दिस द डिफाइनिंग फीचर और नॉट? Yes, this is not a defining feature because growth is taking place here in case of non-living objects too, right? So this is very important point. Right now, write down, growth is not a defining feature. Growth is not a defining feature of ऑर्गेनिज्म, बट इन केस ऑफ इंट्रिंसिक ग्रोथ वेयर इट इज इररिवर्सिबल, ग्रोथ इज अ डिफाइनिंग फीचर. अगर इंट्रिंसिक ग्रोथ की बात खाली करें, हम सिर्फ इंट्रिंसिक ग्रोथ की बात करें, देन हेयर ग्रोथ इज डिफाइनिंग बिकॉज इट इज अकरिंग ओनली इन लिविंग ऑर्गेनिजम्स. So this is all about the growth.